मैं कहता हूं डूब के मर जाना चाहिए डूब के। ये जो हरकत अब हुई है ना, अब हुई है, इसके बाद तो ना पीएसएल को बंद करो, कुंडी लगाओ, ताला मारो और भाई घर बैठ जाओ। नहीं करवानी पीएसएल। 1 करोड़ नहीं आ रहा, एक कोई व्यूवरशिप नहीं है, ब्रांड नहीं आ रहे, कुछ भी नहीं है, स्पॉन्सरशिप नहीं है, बढ़ गया। उसके बाद जो हरकत हुई है ना, उसके बाद भाई इंटरनेट के ऊपर जो मीम्स बन रही है पाकिस्तान को ले गई है। दोस्तों आज सुबह से आप हंसे नहीं हो ना। पीएसएल 2025 हो रही है भाई साहब एक साइड, और पीएसएल का कंपैरिजन हमेशा कभी आईपीएल के साथ किया जाता है, कभी कुछ कभी कुछ कभी कुछ, कभी जो रॉकेट मैन आ जाता है भाई साहब टॉस का कॉइन लेके, और उसकी बड़ी हाइप बनाई जाती है। एक साइड ये सारी चीजें हो रही हैं और दूसरी साइड पजामा यार मतलब कि थोड़ा सा तो बंदा सोच ले समझ ले कि पाकिस्तान सुपर लीग है। माना कि इतनी व्यूवरशिप नहीं है, लेकिन व्यूवरशिप तो है ना, पूरी दुनिया में देखी तो जाती है। कराची किंग्स ने मैच जीता, जेम्स विंस प्लेयर ऑफ द मैच भी बने। उनको ड्रेसिंग रूम के अंदर जो आपको पता ही है कि एक होता है, लाहौर के अंदर ने शुरू किया था, आईपीएल के अंदर भी चीजें होती है कि ना जो सबसे अच्छी परफॉर्मेंस करता है उसके लिए टीम जो होती है ना, टीम के जो ओनर्स होते हैं वो कोई गिफ्ट वगैरह देते होते हैं। लाहौर के अंदर वाले आईफोन देते होते थे, मुंबई इंडियंस वाले भी देते हैं, पंजाब किंग्स वाले भी देते हैं, हर टीम ही दे रही होती है। आपने देखा होगा इंडिया के ड्रेसिंग रूम के अंदर भी चीज चलती होती है जब वो मैच जीतते हैं। लोगों की जो लीग होती है ना, वो अच्छी चीजें करके ऊपर की तरफ जाती है। पाकिस्तानियों ने एक न्यू चीज पकड़ी हुई है कि ऐसा कारनामा करो कि पूरी दुनिया में चर्चे हो, और चर्चे हो रहे हैं। पकड़ के हेयर ड्रायर जेम्स विंस को गिफ्ट कर दिया। क्या वो जेम्स विंस कराची किंग्स की जानब से बंदा खेलता है भाई, और कराची किंग्स ने लास्ट जो मैच जीता है ना, 234 रन कराची किंग्स ने 19 ओवर्स में चेज किए, और इस चेज में सबसे बड़ी जो बैटिंग थी, सबसे कमाल की बैटिंग वो जेम्स विंस की थी। विंस ने 43 बॉलों में 101 रन बनाया, 14 चौके 4 छक्के, 234 के स्ट्राइक रेट से, और अपनी टीम को यानी कि कराची किंग्स को मैच जितवा दिया। और उसके बाद होता क्या है, जेम्स विंस को कराची किंग्स वाले ड्रेसिंग रूम में गिफ्ट देते हैं भाई। रिजवान साहब से बड़ी ऐसे जबरदस्त जीत हासिल उन्होंने की थी, और वो सेंचुरी उनकी कमाल थी। लेकिन नमस्ते दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल हिंदुस्तान क्रिकेट वर्ल्ड पर। इस चैनल पर हम आपके लिए लाते हैं क्रिकेट से जुड़ी बेहतरीन और जानकारीपूर्ण न्यूज़। हमारा मकसद है आपका मनोरंजन करना और आपके दिन को बेहतर बनाना। अगर आपको हमारा कंटेंट पसंद आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक और शेयर करें, और नीचे कमेंट करके अपनी राय जरूर दें। तो चलिए शुरू करते हैं। वहां पर उनको जो फ्रेंचाइज के जो ऑनर है उनकी तरफ से जो गिफ्ट दिया गया, वो दिया गया हेयर ड्रायर। नहीं बड़ा हैरान कुन बात है। ड्रायर कितना है पाकिस्तानी रुपीस पे? 2-2.5 रुपए का भी ड्रायर आ जाता है। इंडियन रुपीस पे अगर वो पीकेआर में करोगे तो 700-800 रुपए का एक ड्रायर आएगा। एक बात है ना, अगर आप इतने का भी मिल जाता है, अगर आप इंडियन रुपीस में वो 2-2.5 को कन्वर्ट करोगे तो वो 700-800 रुपए का ड्रायर। मतलब एक प्लेयर ने इतनी बड़ी सेंचुरी स्कोर की है, जिम विंस ने। हारा हुआ मैच, हिस्टोरिक मैच आपको जिता दिया। मैच हारा हुआ था कराची किंग्स को और वो जितवा दिया, और उसके बाद आप ड्रेसिंग रूम में तस्वीर बनवा रहे हो। चलो हाइड्रा वैसे उसको दे दो, फील्डिंग अवार्ड मिलता होता है। यही सब कुछ चल रहा था। पाकिस्तानियों ने अपने आप को जरूर बदनाम करवाना होता है। इन्होंने क्या किया, हैदर अजहर जो कि कराची के डायरेक्टर हैं टीम के, उन्होंने हेयर ड्रायर का डब्बा, यकीन करें कि पहले मुझे लगा कोई मजाक चल रहा है, कोई फन वगैरह चल रहा है, मैंने इतनी इंपॉर्टेंस नहीं दी। जब वो सोशल मीडिया के ऊपर वायरल हुई ना, हर जगह पूरे इंडिया के जिसको कहते हैं ना सोशल अकाउंट्स, उन सब ने उसको जिसको कहते हैं ना शेयर किया, मजाक बन गया। यार शर्म आती है, और मुझे लगता है कि जिनमें शर्म हो ना वो इस तरह के काम नहीं करते। इस तरह के काम वही करते हैं जिनमें शर्म होती ही नहीं है। जेम्स विंस ने उस दिन जो रिजू डांसर की टीम के अगेंस्ट 41 बॉलों पे 100 मारा था ना, वो 41 बॉलें 100 मारने के बाद जेम्स विंस को पता क्या मिला है? हेयर ड्रायर। हेयर ड्रायर मिला है। क्या मिला है? हेयर ड्रायर। आप अंदाजा लगा लो भाइयों, लिटरली बता रहा हूं, ये अपना कंपैरिजन करते हैं आईपीएल के साथ। इन छनकनों को ये देख लो हरकत क्या हो रही है कि एक गोरा, और जेम्स विंस कोई छोटा प्लेयर नहीं है भाई, कोई छोटा प्लेयर है जेम्स विंस। जेम्स विंस दुनिया में सारी लीगें खेलता है। क्या मोटिवेशन रहेगी बाकी प्लेयर्स के लिए कि भाई जी मैन ऑफ द मैच पे जी हेयर ड्रायर मिलेगा? हेयर ड्रायर कितने का मिलता है? 1500-2000 का मिल जाता होगा, इससे ऊपर का नहीं मिलता होगा। मतलब प्लेयर्स की वैल्यू 1500-2000 में नाप दिया आपने, और हेयर ड्रायर दे रहे हो जी। कंपैरिजन हमारा आईपीएल के साथ है। हमारी लीग आईपीएल से बड़ी है, हम आईपीएल से ज्यादा अच्छी क्रिकेट करवाते हैं, हमारे पास क्वालिटी बड़ी है। ये हेयर ड्रायर का वो जो पीछे तार है ना, वो इस जवेद मियादाद, इंतजाम उल हक, तनवीर के अंदर दवा उसको बताओ कि ये हो रहा है पीएसएल में। फ्री मारने की वजह से गिफ्ट देते हैं, और वो गिफ्ट क्या होता है आपको मालूम है? वो गिफ्ट होता है भाई साहब हेयर ड्रायर। जी हाँ, 200 रुपीज का हेयर ड्रायर। वाह जी, यानी कि मैं सर पकड़ के बैठ जाऊं, पीएसएल देखना छोड़ दूं, क्या करूं, मुझे समझ नहीं आ रही है।
यार इतनी शर्मनाक हरकत। इससे अच्छा यह था कि आप कोई भी चीज ना देते, लेकिन आप जो है वो एक हेयर ड्रायर जो है वो दे रहे हो उसे गिफ्ट के तौर पे। जब जेम्स विंस को वो मिल रहा था, उसका चेहरा देख के ये लग रहा था कि वो बंदा कंफ्यूज है कि यार इसे लूं या डस्टबिन में डाल दूं, कि मेरे साथ हो क्या रहा है। वहां पे गौर से देखा इन्होंने किया क्या है। पहले मुझे लगा शायद ये फन कर रहे हैं, और भाई यहाँ वो पकड़ के स्पॉन्सर की तरफ से एक जो कहते हैं ना मशीन गिफ्ट कर रहे हैं, हेयर ड्रायर जेम्स विंस को। वो भी बेचारा देख रहे हैं ऐसा कर तो कर क्या रहे हैं। एक आईफोन को छोड़ो, दूसरा मोबाइल कितने का आ जाता है, इसको भी छोड़ो। अगर तुमने नहीं देना कुछ, तुम पकड़ के एक शील्ड दे दो, एक बैच दे दो। देना भी है तो कुछ तो क्या देना है, हेयर ड्रायर। उधर आईपीएल के अंदर डॉट बॉल के ऊपर भी अच्छे, अगर आप सारे डॉट बॉल करते हो आपको तब भी अवार्ड मिलता है। कैच पकड़ने में इतने पैसे मिलते हैं, छक्के मारने में इतने पैसे मिल रहे हैं, और यहाँ पे एक बंदे ने मैच जितवाया उसको हेयर ड्रायर मिल रहा है। और मुझे तो डर है अभी आगे पता नहीं क्या होगा, कराची वाले क्या करेंगे। क्यों, मैं आपको बताता हूं, क्योंकि ये डॉलर्स इनका स्पॉन्सर है और उस कंपनी का वो हेयर ड्रायर था। अब इसके बाद आप देखिएगा कितने जो कहते हैं ना उस कंपनी के प्रोडक्ट्स आएंगे।